हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जिनको खांसी होने के दौरान आप नहीं खा सकते। बदलते मौसम में खांसी आना एक आम समस्या है। खांसी की वजह सर्दी, प्रदूषण या फिर किसी भी तरह की साइड इफेक्ट हो सकती है दवाइयों की। इसीलिए जब तक आपकी खांसी ठीक नहीं होती तब तक इन चीज़ों से आप दूर ही रहें। ऐसे में गला सूख जाने की वजह से कुछ भी निगल पाने में तकलीफ होती है। खांसी के दौरान सूप, अदरक, शहद, विटामिन सी और मसालेदार चीज खाना फायदेमंद होता है। कुछ ऐसी चीजें भी होती है जिनका खांसी के दौरान सेवन करना नुकसान पहुंचाता है। आज हम आपको ऐसी ही चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आप इनके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा। पहला ऐसा पदार्थ है दूध यानी मिल्क। खांसी में दूध और दूध से बने उत्पादन आपको नहीं खाने चाहिए। ये फेफड़ों और गले में बलगम इकट्ठा करती है, इसीलिए जब तक खांसी ठीक न हो जाए तब तक दूध से आप दूर ही रहें। प्रोसेस्ड फूड। खांसी के दौरान प्रोसेस्ड फूड के सेवन से बचना जरूरी है। इसमें व्हाइट ब्रेड, व्हाइट पास्ता, बेक्ड फूड, चिप्स, ये सारी चीजें इंक्लूडेड होते हैं। इनकी जगह आप हरी पत्तेदार सब्जियां खा सकते हैं। फ्राइड फूड यानी तला हुआ खाना। फ्राइड फूड खांसी में काफी नुकसान पहुंचाते हैं, लिहाजा फ्रेंच फ्राइज और जंक फूड खांसी में नहीं खाना चाहिए। खट्टे फल। सिट्रिक एसिड वाले फल भी खांसी को बढ़ावा देती है। ऐसे में इन फलों से आप परहेज करने चाहिए। इनके बजाय आप पाइनएप्पल या फिर तरबूज खा सकते हैं। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।